हेलो दोस्तों, आप लोग जानते हैं कि 2000 हमारा 26 आने वाला है, तो उसमें हमारी जो रेलवे ग्रुप डी की वैकेंसी हैं 22,000 हैं ऑल इंडिया में। तो आपको तैयारी करना है, तो क्रिटिकल थिंकर्स बैच जो है उसमें जुड़ना है। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और आगे जो अपडेट होगी मैं बताता रहूँगा। और आपका जो एनटीपीसी सीबीटी 2 का जो एग्ज़ाम होता है उसकी आंसर की डेट हो चुकी है, ठीक है? तो आंसर की चेक कर लेंगे, बताएँगे अपना स्कोर कितना है सीबीटी 2 में। और नई सूचना ये है कि जो एग्ज़ाम चल रहे थे ग्रुप डी के, तो वो अभी रिसेंट में हमारा नोटिस आया है, तो वो रीशेड्यूल कर दिया गया है। तो ये सब चीज़ें थी, आपको मैंने बता दी। तो आप इनसे जुड़े रहिए। थैंक यू।